टन का ये डक्टेबल एसी का आउटडोर है जिसका ब्लेड ख़राब हो गया है और उसको अभी खोलने जा रहे हैं। ब्लेड नहीं खुल रहा है क्योंकि इसका नेट जो है पूरा रस्टेड है इसका। तो इसमें हीट डालेंगे, हीट डालने के बाद कोशिश करेंगे फिर से खोलने का। चलिए बाबू हीट डालिए, 22 डिग्री से पकड़ा खुल बाबू। हीट देने के बाद तब जाके अभी ये खुल रहा है, काफ़ी रस्टेड था ये। नेट खोल के निकाल लिया है इसका, तो इसका पूरा हीट देकर खोलना पड़ा। मेरा पर नया ब्लेड लगाएंगे।